Sandeep is a dear friend, and I'm also learning dancing from him. Celebrating India Dance Week and being a part of this event is very prestigious to me. Plus, I'm the voice of Meeta in this event, and I feel very privileged to see such wonderful variety of dances that are going to be presented today. And I'm really happy to be here. How do you make the concept of varied dance forms to be portrayed on one platform? So, are you a dancer? I myself am a classical dancer. I've done folk. To see all the dance forms, I think almost every dance form is going to be in a platform today here. And it's wonderful of Sandeep to have it. This is the third year, and it's not easy to kind of organize this event. So kudos to him. Thank you. I have known Sandeep for 15 years. He was my first ballroom dancing teacher. I'm crazy about dance. I'm completely passionate about dance, and that's why I'm here. I have learned the foxtrot, the samba, the salsa, the tango, and one more. It's not coming to me right now. But he's often invited me to just be a part of whatever dance events that he has. And this is the first that I'm actually judging a competition. And it's going to be very interesting because it's going to be very, very many different kinds of dance forms. You know, there's going to be folk, there's going to be classical. It's going to be interesting. Sandeep, right from the beginning, I knew that he was a very, very socially conscious person. He's a very deep person. His friendship with me was very, very special right from the beginning. And I knew that he was going to do something much more than just, you know, teach dance. And he's, you know, I've always wanted to use my my platform, my ability to reach out to people for something to do with all the difficulties that our society faces. And I think he's of a similar thinking. And it's wonderful the work he's doing, and I think it is the artists who have the opportunity to help the underprivileged in some way or the other. So, you know, I'm there to support that kind of thing always. Do we also get to see the samba and I don't know if I even remember everything. In fact, I moved on to the flamenco and doing all kinds of other stuff. But you know, never know what the moment gives you. Thank you. This is a very good opportunity through the dancing and can do something for the NGO and very good thing. And actually, I'm not good at talking about language program because I'm Japanese, but I'm dancer and I'm very happy to do something, you know, can do something through dancing. Dancing is expression, no need, you know, word also. So dance is, you know, what should I say, the very common, you know, very wonderful thing in the world. So very good opportunity. I'm very, you know, happy. Very good concept. That's why, you know, I'm very happy to join this opportunity, you know, to do something which I can do. So I'm appreciate you, Sandy, for so I'm proud of him. But मैं सबसे पहले संदीप सुपरगर जी का डांस देखा था मैं ले करती हूँ वजाना मोनोलॉग्स उसके 100 शो में वो आए थे और उन्होंने परफॉर्म किया था और मैं बहुत ही मेस्मराइज्ड हो गई थी मैंने बोला कि मैंने इसे सुना है इनके बारे में बट वो इतना अच्छा परफॉर्म करती मैंने स्माइली स्वीवी के साथ परफॉर्म किया था इट वॉज फैबुलस और इस बार जब मैं इंडिया डांस वीक पर आई हूँ
तो मुझे इस बात की बड़ी खुशी है क्योंकि ये सिर्फ डांस वीक नहीं है, सिर्फ नृत्य नहीं है, इसके पीछे एक पर्पस भी है. और जब किसी भी हमारे काम के पीछे कोई पर्पस हो जाता है, हमें जब ध्येय मिल जाता है, तो वो और अच्छी बात होती है. एक वो मेंटली चैलेंज्ड बच्चों के लिए है जो कि अद्वैत के लिए ये पूरा कॉज है, और दूसरा है पीटा के लिए, सेव द टाइगर्स. इन सबको मिला के अगर हम डांस फॉर्म में लोगों को बता पाएं, अगर जता पाएं कि ये क्या है, डांस जो है वो दिल खुश होने वाली बात है. आपका दिल खुश होता है, आपके अपने आप हाथ ऊपर चले जाते हैं, आपके कंधे हिलते हैं और आप डांस करते हैं. उसी तरह से इसके साथ एक पर्पस भी सॉल्व हो गया है, एक जॉइन हो गया है. तो मैं कहना चाहूँगी कि सोने पे सुहागा. डांस इंडिया वीक के जितने भी कॉन्टेस्टेंट्स हैं, संदीप सोमवारकर और जो पूरी टीम है उनकी, उनको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं. ऑल द बेस्ट, ऐसे बहुत सारे डांस वीक्स आप करते रहिए. Sandeep is, first of all, I'm very honored to be here. Yes, Sandeep has been invited here. He's a very, very well dance instructor, dance performer in India and abroad. उनके साथ अभी तक काम करने का मुझे मौका नहीं मिला. मैं भी एक professional dancer हुआ करता था मेरे time में. तो मैं dancing से तो बचपन से जुड़ा हूँ, और मैं ये सोचता हूँ कि जब मैं stage पर dance करता हूँ तब मैं सबसे ज़्यादा खुश रहता हूँ. अब इस डांस वीक से मैं कैसे जुड़ा हूँ, संदीप ने मुझे इन्वाइट किया था जज करने के लिए. मैं जनरली जज नहीं करता क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कोई भी आर्टिस्ट को जज करना एक दूसरे आर्टिस्ट के लिए वो बहुत ही दुखदायक रहता है. इट ही थर्ड से लेकर के भी आप किसी एक आर्टिस्ट को हम एंकरेज कर रहे हैं और किसी और को बुरा लगेगा, इसीलिए मैं वो नहीं करता. बट ये दिस इज उनके कॉन्सेप्ट्स कुछ ऐसे हैं, देयर आर सम इंस्पायरिंग पीपल हु आर परफॉर्मिंग. और द बेस्ट थिंग इज उन्होंने एक डांस फॉर्म को लेके उसमें कम्पीट नहीं करवाया है, ही हैज टेकन ऑल द डांस फॉर्म्स एंड दे आर कम्पीटिंग अगेंस्ट ईच अदर. दिस विल बी रियली इंटरेस्टिंग एंड आई वुड लव टू सी दिस. Of course, there is a social cost to it. There is PETA involvement. Aap sab PETA ko jante hain. People against ethical, people for ethical treatment for animals. And what I am really excited about is Sandeep ka performance hai. I think banane ka hai. About raising awareness of wild animals in enclosed spaces. Jaise zoo hai ya circus hai. Wild animals wahan belong nahi karte. अगर इंसान को आप पिंजरे में डाल के रखें और उसको जानवर देख रहे हैं तो वो भी पसंद नहीं आएगा किसी को. तो दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंटरेस्टिंग टू सी. एंड ऑल आई कैन से इज़ थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी. मुझे भी डांस करने का मौका मिलेगा, तो आई एम वेरी एक्साइटेड. थैंक यू. ओके कूल. वेल फर्स्ट संदीप सर के साथ, यस मेरा ये फर्स्ट एसोसिएशन है एंड दिस टाइम आई एम होस्टिंग द शो. एंड डांस इंडिया वीक इज ऑल अबाउट डांसिंग, सेलिब्रेटिंग एन इंटरनेशनल डांस डे एक्चुअली. एंड देयर विल बी लॉट्स ऑफ डांसेस. वी हैव 16 कंटेस्टेंट्स. वो तरह तरह के डांस परफॉर्म करेंगे. कोई साउथ इंडियन डांस करेगा, कोई भरतनाट्यम कर रहा है, क्लासिकल हो रहा है. वी हैव समबडी परफॉर्मिंग जापानीज डांस, बैले डांस है, हिप हॉप है. तो ये एक तरफ से है सेलिब्रेशन ऑफ यूनिटी, ऑफ हैप्पीनेस एंड इट्स बीइंग योरसेल्फ. सो आई थिंक सो डांस कंप्लीट्स अ पर्सन एंड दैट्स व्हाट वी आर सेलिब्रेटिंग इट. एंड दिस टाइम वी आर एसोसिएटेड विद एन एनजीओ पेटा. सो दिस इट्स डांसिंग फॉर द कॉज. सो आई एम वेरी हैप्पी दैट संदीप हैज गिवन मी दिस अपॉर्चुनिटी टू एक्चुअली बी एसोसिएटेड. थैंक यू. हमारा ये तीसरा साल है इंडिया डांस वीक का, और ये बहुत अलग है क्योंकि हमारा मोटो इस साल है डांस फॉर अ कॉज. हमने कल डांस जो किया था, इट वॉज चिल्ड्रन फ्रॉम फॉर मेंटली चैलेंज हैंडीकैप्ड चिल्ड्रन. एंड जस्ट टू से दैट डांस जो होता है वो हर किसी के लिए
चाहे वो स्पेशल हो या स्पेशली एबल्ड हो. एंड आई थिंक यही हमने प्रूव करने की कोशिश की है. आज हम लोग डांस कर रहे हैं पिज्जा को प्रमोट करने के लिए. एक और एनजीओ जो एनिमल राइट पर ध्यान देती है, एंड दिस एनजीओ इज ऑल अबाउट टेलिंग दैट से द टाइगर, से नो टू जू, से नो टू सर्कस. एंड आई थिंक वही हम दिखाने की कोशिश करें. डांस एक ऐसा माध्यम है जिसके थ्रू हम लोगों को सिखा सकते हैं बहुत कुछ, और आई थिंक वही मैं यूज़ करना चाहता हूँ. डांस इज अ फॉर्म ऑफ एजुकेशन एंड एज वेल डांस फॉर्म ऑफ एंटरटेनमेंट. तो काफ़ी पिछले हैं, रिलीज होने वाली हैं, आप तो देखेंगे. आई एम श्योर यू लाइक द कोरियोग्राफी दैट आई एम डूइंग. देयर इज कोरियोग्राफी फॉर इन चंद्रा जी फिल्म, देयर इज वन मोर कोरियोग्राफी फॉर बोनी कपूर फिल्म, एंड आई एम श्योर व्हेन दे व्हेन इट कम्स यू विल एंजॉय लॉट ऑफ लैटिन अमेरिकन गॉड ऑफ डांस. आई थिंक जो भी जजेस हमारे यहाँ पे आए हैं सब डांस के प्रेमी हैं, डांसर्स हैं, और कहीं ना कहीं उन्होंने डांस जरूर किया है अपनी जिंदगी में, चाहे वो क्लासिकल डांस हो या वेस्टर्न डांस हो. आई थिंक डांस जो लोगों को जोड़ता है, हमारे जजेस को भी डांस से जोड़ा है. यहाँ कंटेस्टेंट जोड़ रहे हैं डांस के थ्रू, जजेस भी जोड़ रहे हैं डांस के थ्रू.